खाली टेबल वो तो हाथ खाली नहीं बैठते हैं। खाली टेबल पे हाथ खाली नहीं बैठते। खाली टेबल पे हाथ खाली नहीं बैठते। तो अगर टेबल खाली हो तो मेरे हाथ टेबल पर खाली नहीं बैठते। देखो टेबल पे किसके हाथ आराम से बैठते हैं, मेरे तो नहीं बैठते, मेरे नॉर्मल ऐसे चलता है। और कौन है जिसके ऐसे चलते हैं। और कई तो होते हैं उनके ऐसे ऐसे चलते हैं। तो जैसे जो हाथ हैं अलग अलग सिचुएशन पे अलग अलग जगह होते हैं। जैसे हम सामने कोई लड़की बैठी है तो हाथ ऐसे चलेंगे, थोड़ा डिसेंट वे में चल रहे हैं। जब दोस्तों के साथ हैं तो हाथ ऐसे चलते हैं। दोस्तों के साथ ऐसे चलते हैं हाथ। और जब रेस्टोरेंट में ऑर्डर दिया होता है तो हाथ ऐसे चलते हैं। तो जैसे जो हाथ हैं अलग अलग सिचुएशन पे अलग अलग जगह होते हैं। जैसे हम सामने कोई लड़की बैठी है तो हाथ ऐसे चलेंगे, थोड़ा डिसेंट वे में चल रहे हैं। जब दोस्तों के साथ हैं तो हाथ ऐसे चलते हैं। दोस्तों के साथ ऐसे चलते हैं हाथ। और जब रेस्टोरेंट में ऑर्डर दिया होता है तो हाथ ऐसे चलते हैं। जब देखते हैं सामने से वेटर आ रहा है तो हाथ ऐसे चलते हैं। आगे समोसे आने वाले हैं। समोसे आगे, समोसे आगे, समोसे समोसे समोसे। अरे भैया चटनी नहीं लेके आए, चटनी लाओ ना, चटनी लाओ ना यार। कैसे हुआ आप चटनी नहीं लेके आए?